माय चैनल माय चैनल बिट्टीज पैराडाइज में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज हैप्पी मदर्स डे और मैं विश कर रही हूँ आप लोगों को हैप्पी मदर्स डे। और आज वीडियो देखिए, मेरे बेटी ने सरप्राइज दी है मुझे, तो मुझे बहुत ग्रेट फील हो रहा है, बहुत प्राउड फील करती हूँ। इस तरह जो मेरे बच्चे हैं, मेरा बेटा स्वयं श्यामा, बेटी श्यामा, ये दोनों का जो मुझे सरप्राइज गिफ्ट देखिए, आज एक वीडियो बनाकर, वो लॉकडाउन है कुछ तो बाहर से लाकर कुछ हम सेलिब्रेट नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो इमोशनली वो मुझे गिफ्ट दिए हैं एक वीडियो बनाकर, देखिएगा बहुत अच्छा लगता है। हेलो ऑल, नाउ वी आर गोइंग टू शो आवर गिफ्ट टू मामा, हु इज रेडी सेट एंड शी विल बी सीइंग द वीडियो, वॉचिंग द वीडियो, एंड हैप्पी मदर्स डे। हैप्पी मदर्स डे मामा। Thank you. Hi mama, happy Mother's Day. Today is Mother's Day and this is a day to thank you for all the love and affection that you gave to us from the day you have become a mother. And this is a little something for you so that you'll be laughing the whole day and more surprises waiting. From the beginning of your life, how small you were, such cute dresses and those braids. See, in every picture you have got braids. Now you are getting married, the auspicious day of your life. See how beautiful you look. This is my happy couple. And now this is a day that you have become a mother, and since then you have carried on this amazing motherhood. And you have taken such good care of your little girl and then a boy that will come along. Such happy memories. See, this is us clicking photographs. Hey, this is Swayam. So, second phase, this cutie in your hand. Also, this is me with father. Yeah, this is us now irritating you all the time. Taking a pause from all those flashback of memories, I want to say that you have been handling this house inside and outside, bringing everything that we need and fulfilling our dreams, and handling YouTube so well, working so hard for everything. I want to say that you are a great and amazing mother. Now you have reached the end of this video, so tell me how you feel, although I'll be recording your reaction to the video I made that you just saw right now and all those photos and memories. I know that would be overwhelming, so I want you to be happy today, just happy. Now one more picture to go. After seeing that photo, I want to say that you are queen of this house. So happy Mother's Day, and today's gift is whatever you want to order, you need or want, will be at your step today. I will clean this house, I'll make you lunch, breakfast, dinner, supper, chai, anything. I'll make Papa do it also. And happy Mother's Day from me and Swayam. Okay. तो चलिए थोड़ा कुछ काम कर लेते हैं। I'm your rhythm tonight. I know you want it. You can do it if you try. Close your eyes. Feel the beat. Be free and fly. ऐसा हवा आ रहा है यहाँ से, आपको दिखाई नहीं पड़ा लेकिन बाहर जो तूफान चल रहा है और जो बादल का जो आवाज़ बहुत जोर से आ रहा है। और कौन सा खेल चल रहा है मोबाइल में? पोको। हाँ, कौन सा पोको गेम खेल रहे? थोड़ा हाई करो, देखो तो और गेम हार जाओगे। बाय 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 बाय, हम जा रहे हैं। और मेरे लिए जो इंट्रो बनाया था, थैंक यू। और एक चैनल के लिए बना दो। काम करने के लिए यहाँ पे बैठा हूँ। काम ही करना है। कर्म ही जिंदगी, वर्क इज वर्शिप, ड्यूटी इज गॉड।
कर देना आउट्रो भी इंट्रो भी कर दू, आप मोबाइल में बनाओ और मुझे भेज दो, ठीक है? मम्मा मम्मा हाँ बोलो। यू शुड रेसिप्रोकेट व्हाट एवर यू गिव टू अ पर्सन, मींस आई गिव टू यू एनीथिंग यू वांट एंड यू हैव टू रेसिप्रोकेट बाय ऑनिंग द फैन। अब मैं चली जाती हूँ, आवाज नहीं आएगा, आवाज को डिस्टरबेंस होगा साउंड, इसलिए फैन बंद कर दी थी। तो इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट करे, चलो हम चलते हैं और इनके लिए हम फैन स्विच ऑन कर देते हैं। वेलकम, मेरा किचन है और किचन में मेरा क्यों फैन एक लेकर आया, तो वहाँ गैस रहता है उस तरफ, देखिए तो वहाँ इसको इतना प्रॉब्लम नहीं होता है। मैं यहाँ जब खाना बनाती हूँ इस तरह मेरे तरफ ऑन करके खाना बनाती हूँ, यहाँ आके खड़ी हो जाती हूँ, फिर खाना बनाती हूँ, फिर आके खड़ी हो जाती हूँ, नहीं तो नहीं कर पाएंगे काम, इतना गर्मी में कौन करेगा। और इतना पसीना पसीना हो कोई पूरा लगता है जैसे मसल्स एनर्जी लूज कर रहा है, बिल्कुल स्ट्रेंथ नहीं मिलता। गर्मी हुआ फिर ऊपर से ये पसीना, ये काम करने को पहले जमाना अलग था जब यंग थे, अभी काम नहीं हो पाता इसीलिए ये लेकर आई हूँ। और इसको लेने अलग ऊपर था तो हमारे जो घर में जो कुबोड़ रहते हैं वहाँ तक तो मेरा हाथ नहीं पहुँचता था, तो सीढ़ी लगा के हम जाकर चढ़कर लाना लेकर आए। तो मैं दो दिन पहले मेरे हस्बैंड से बोली थी और इसके कारण हमारे घर में तो कुएं में हो गई तो मैं बोली निकल दिए हो, तो हाँ निकलेंगे, अब निकलेंगे, कल निकलेंगे, अब निकलेंगे, ऐसे हो रहे थे। फिर मैं सीढ़ी लेकर आई और ऊपर चढ़ी और उसको लेकर आ गई। तो मुझे क्यों नहीं बोला, मुझे बोलना था ना, मैं बोली दो दिन से पहले मैं आपको बोल रही हूँ कि वो निकाल दो नीचे, मुझे फैन की जरूरत है, बिना फैन में मैं किचन में काम नहीं कर पा रही हूँ, इतना गर्मी। अभी उड़ीसा में 40 डिग्री चल जाता है जब दोपहर तक, 40-43 ऐसे होता है, तो इतना गर्मी कौन करेगा, इसको निकाल दो। जब मैं निकाल दी फिर मेरे से गुस्सा हो रहे थे, करो और सब काम अपने आप करो और मरो तो मैं पूरा गुस्से से उनसे बात नहीं कर रही हूँ। बनाते हैं हम क्या चाय, ज्यादा कड़क वाला चाय नहीं बनाएंगे, बड़ा हल्का सा बनाएंगे, थोड़ा ज्यादा दूध डाल देंगे। आज मदर्स डे है और मैं मेरी मम्मी को मिस कर रही हूँ, मेरी मम्मी और नहीं है दुनिया में, हर मदर्स डे में वो फोन कर लेते थे, मैं भूल जाती थी, वो फोन करके मुझे बोलते थे मामा क्या कर रहे हो बेटा, और उसके बाद मुझे पता चल रहा है मेरे मम्मी का सुबह सुबह फोन आ जाता है, तो मुझे पता चल जाता था कि आज मदर्स डे होगा। जब सुबह सुबह 6:30 तक इनका फोन आ जाता है तो तब मुझे पता चलता था कि कुछ फंक्शन है या कुछ अच्छा दिन होगा, वो रिमाइंड करने के लिए सुबह सुबह ही बोल देते थे कुछ पूजा होगा ऐसे। और नहीं तो मदर्स डे में स्पेशल वो 6:30 से ही मुझे फोन कर लेते थे, लेकिन अभी 2 साल हो गया मेरे मम्मी और नहीं आया दुनिया में, तो नहीं है, जहाँ भी रहे उनका आत्मा को शांति पहुँचे और जिंदगी बहुत छोटी सी है, छोटी सी है। और जीने की कला जिनको आ जाता है वो ये जो जिंदगी के जंग में जीत जाते हैं, हीरो बन जाते हैं, हीरो हीरोइन बाजी करके लाते हैं जिंदगी इतना बड़ा जंग होता है, जीत हासिल कर जाने पर बाजीगर का नाम लग जाएगा। तो चलिए चाय बन रहा है और थोड़ा बिस्किट कुछ निकाल लेते हैं। माँ जो उड़द दाल होता है ना उसको भिगो के मैं एक स्वीट बनाई हूँ, उड़द दाल को बड़े जैसा निकल के मिल्क में रसमलाई जैसा बनाई हूँ, उसको हम खीरो बोरा बोलते हैं, तो आप देखिए कैसा लगा मुझे बताइए। चलिए तो फिर बनाते हैं वो रस बोरा, खीरो बोरा। तो देखिए अभी हम खीरो बोरा बना रहे हैं, तो मिल्क का बोरा जो, तो देखिए मिल्क 1 लीटर ली हूँ, उसको उबाल रही हूँ, उसके बाद इलायची पाउडर, फिर उसके बाद शुगर ऐड कर रही हूँ। देखिए हम उड़द दाल को पीस ग्राइंड करके इस तरह कंसिस्टेंसी में बनाएंगे, तो इसको गोल गोल करके हम छान लेंगे,
इस तरह मैं दिखा रही हूँ, देख पा रहे हैं, तो छोटे छोटे बॉल बनाएंगे। आप जो भी शेप आपको पसंद है दे सकते हैं, बड़ा सा गोल बनाकर बीच में होल बनाकर भी दे करते हैं लोग। आपको जितना जिस तरह पसंद है उसी तरह करिए। फिर जब छान लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक, उसके बाद जो बॉयल किया गया मिल्क में आप डाल दीजिएगा। थोड़ा मिल्क को पकाकर थोड़ा कम कर लीजिएगा, 700 ml तक हो जाना चाहिए एक लीटर का दूध। अंधी चल रही है, मेरे घर में इन्वर्टर है तो करंट है। जिन जिन के घर में इन्वर्टर है आपको दिखेगा, लेकिन कहीं भी करंट नहीं है और बारिश चल रहा है, पता नहीं चल पा रहा है, बारिश हो रहा है। मैं फ्लैश लाइट ऑन कर दूँ, देखिए किस तरह की मौसम, जो क्या बोलते हैं इन मौसम को, मौसम का कोई ठिकाना नहीं है, इस तरह होता है। तो चलिए फिर आज जो हम लंच बनाए थे, लंच में ज़्यादा कुछ नहीं बना था, तो लंच में क्या बनाए थे आज, पोटैटो फ्राई, सिंपल पोटैटो फ्राई, एग ऑमलेट और राइस, पुदीना का चटनी था और वही हम खाए। और आज तो अच्छा नहीं लग रहा था, इतना वीक लग रहा था। फिर सुबह जो ब्रेकफास्ट में ब्रेड और बटर, बेटा हमारा पास्ता खाए थे बस। आज कुछ ज़्यादा नहीं बनाई हूँ तो वो सब शेयर नहीं कर रही हूँ, बोल रही हूँ आप लोगों से। लगा मुझे बताइएगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। मुझे देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए वीडियो को। तो फिर कल मिलते हैं, टिल देन बाय बाय, स्टे हैप्पी स्टे हेल्थी स्टे सेफ। नमस्कार, जय जगन्नाथ।